ओके तो वेलकम बैक टू दिस ब्लॉग। कौन है इस जगह का नाम पहले बता। अबे इस जगह का नाम क्या है मेरे को क्या पता है। मेरे को भी कुछ नहीं होता है, हम भी ऐसे ओके तो ये है झरना मुनि ना। चलिए झरना मुनि लिखा है तो ठीक है। तो ओके तो ये है झरना मुनि जहाँ पे आज हम लोग आए हैं। और ये बालेश्वर का बहुत ही ज़्यादा अंडररेटेड जगह है। अगर आपको एक दिन भी समय थोड़ा मिले 6-7 घंटा आप आइए, थोड़ा एक्सप्लोर करो यार इस जगह को। ये मेरे तरफ से निवेदन है, थोड़ा सा आओ एक्सप्लोर उड़ीसा। और बहुत अंडररेटेड जगह है यार। तो चलो देखते हैं अंदर क्या है। ओके तो यहाँ से आप बालेश्वर से आ रहे हो तो ये वाला जैसे आप लेफ्ट घूमना है, ये देखो यहाँ पे, यहाँ से आपको लेफ्ट घूमना है तो सीधा आपको ये मिलेगा। तो चलिए चलते हैं। हाँ कैसे एक्सप्लोर किया पता है? रील्स दिखा के ये जो ये गौर से देखो इस बंदा को क्या पे रील्स दिखा रहा। वो वीडियो में बोला मेरे पास फोन नहीं था उस समय। तो हम लोग बालेश्वर से इधर आ गए बहुत दूर। ये कौन सा जगह पता नहीं। तो मयूरगंज वाला जो रास्ता है जो नीलगिरी होके जो जाता है वो रास्ता पे है। साला आज एंटोर को हिमालयन एक्सपल्स बना दिया, पता नहीं कहाँ से लेके आए। कछुआ है वहाँ पर देखिए। हाँ दिखा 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 दिखा। बड़ा कछुआ है वहाँ पर देखिए। वो जो दिख रहा है वो बड़ा कछुआ है। देखिए ओके। अबे नहीं बे, ये कछुआ नहीं है, ये बड़ा सा पत्थर है लेकिन कछुआ जैसे दिख रहा है। वाह वाह। ओके तो ये देख रहा हूँ। अबे साला कितना बीप मारना पड़ेगा अबे मेरे को, कितना बीप मारना पड़ेगा सच्ची में यार। इतना बहुत ज्यादा चढ़ाई है, देखो पता नहीं चल रहा। ये देखो कश्ती, बहुत कश्ती भाई इनका मार्ट में गाड़ दूंगा। मार के यहीं पे मार्ट पे गाड़ दूंगा, पता है क्या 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 और एक बार बोलो। तेरे को मार के मार्ट में गाड़ दूंगा। वाह भाई साहब क्या है साला, ये पत्थर देखो बे। हम लोग कहाँ से आए हैं देखो, वो बाबा आ रहे हैं। ऑक्सीजन लेवल कम है। अबे किसका अबे आप अभी जितना ऊपर जाएंगे उतने लेवल उतना यहाँ पर थोड़ा पे देख के बहुत ऊंचा है। बहुत है, ये बहुत ऊंचा है। माउंट एवरेस्ट है, थोड़ा सा ऊंचा है। पे 19 नहीं है वो। कोई देखी से कोई दिन ना मैं जानने में मुंडो करा के गेलो कोन मत पेड़ी वाटर में जाइनु माटे जूमिंग करते जाई पारी बात करो हां थोड़ी जूमिंग करते ना पहले से बात करो। और ताको जूमिंग करी तू देखि गइल तो देखाउ तो छट्टी जाई बात होगा तो पड़ेला। हां ओहो जगह जूमिंग कलु गाड़ फाड़ के हम हो गए कामयाब, हम होंगे कामयाब हर दिन बे यहाँ पे क्या पिकनिक स्पॉट होगा बे? चलो मजे पास कर दो। ऐसे कोनो फिश को चिकन फिश नहीं पूरा कर दो, वीडियो पूरा फास्ट कर दो। क्या कर दो? यार को एक दिन आएंगे चिकन बनाएंगे। हाँ 10 करके ज्यादा दूर भी नहीं है। मूवी खोजने के लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। यार सुबह कौन नहीं
हर हर महादेव, हर हर महादेव। देख जगह देख भाई। हम अभी आगे रवि अभी ट्रैक करना है, इस जगह पे ऊपर जाना है। चल बे, तू कोई बिना ब्लॉग दिए बे। बोल ना, ले पकड़ पकड़। हाँ मैं पकड़ता हूँ। हाँ। तू अभी ब्लॉगर है तो बोल के चल आगे। ओके, तो अभी यहाँ पे पता नहीं कितना सीढ़ी है, ये सीढ़ी। लास्ट में बता दूंगा कितना है। हाँ, ये यहाँ पे लेके सब देख के तू देख, तेरा आदत नहीं है, तू देख। अरे भाई आदत नहीं है। हे भाई तू भी थोड़ी ना ब्लॉगर है। चल अब। जमाने का पेड़। ये अंग्रेज जमाना का मुझे शायद देख के थोड़ा और कुछ याद आ रहा है। अबे साले तो क्या करता है ब्लॉग में? किसका पहला ब्लॉग है? हिंदी ब्लॉग कोई कौन भाषा का मुझे देखो ओली बाबा जेते यार चढ़ करियो तो लैंग्वेज फोटो उठाने जगह है कि तोड़ गया तो फोन है। हां, ना सांस ना थोड़ा सा ना पूरे मेरा भाई हम ब्लॉगर हो गए। हमारा क्या है पूरा। अबे यहाँ पे काम करते, रेस्ट ले लेते थोड़ा। अरे यहाँ पे अबे पूरी जगह खाली है। हाँ, सांस फूल रहा है इतना पट के से निकल रहा सांस। बे साला मामा सांस मुंह से पड़ रहा है। भाई सुनना, रेस्ट लेते ए भाई, रेस्ट लेते हैं थोड़ा सा। भाई खाना खाने के बाद ये सब नहीं करना चाहिए, बता। इतनी दूर आए। हाँ हट। किसका? जो भी बोलो, हम लोग का सांस फूला, उनका देख सांस एकदम ये है। वो तो रोज आती है। ये क्या कर रहा? जो भी बोले, इनका स्टैमिना बहुत है। अच्छा, वो नहीं ले उसको लेके जाते हैं। चार करता कौन जाता? मैं यहीं पे उसको धकेल देता, लुढ़कते लुढ़कते नीचे चला जाता। नहीं, चार कंधा है ना। मैं तो नहीं उठाऊंगा। मैं बोलूंगा कि इसको ही पहिया बना के इसके ऊपर बैठ जाते हैं। बस साला, फिर किसी के ऊपर जोक नहीं बनाना चाहिए है? लेकिन हम लोग जोक, वो तो खुद जोक है। इससे बड़ा जोक क्या हो सकता है? उसको पापा को बधाई दूंगा मैं। पैदा क्या है साला, और उतना ऊपर चढ़ना है यहाँ। बट यहाँ पे आपका मंदिर है कुछ, चलो पहले वो देखते हैं। ये अपना प्रभु है। प्रभु राम राम, जय शंभू, शिव शंभू, हर चलो। हर महादेव। देखते हैं, आ जाओ। बे चप्पल पहन के मत जा बे, हो जाएगा। जगन्नाथ भाया देखा नहीं, वो माता जैसा लग रही है। ओके, तो यहाँ पे भगवान जी को दर्शन कर लिया। हितेश इसका बहुत सारा फोटो लिया, मेरा एक ही फोटो लिया गया, पता नहीं। अच्छा, 6 फोटो एक ही पोज में, 6 फोटो। तू पोज हाँ चेंज करना चाहता हूँ। हाँ हाँ हाँ, गलती मेरा है। हाँ चल, ये देखो क्या सीनरी है। अबे जिंदा रहूंगा बे।
देखो, अच्छा वो थोड़ा सा ब्रेक ले लिया, नहीं तो यहीं पे फेफड़ा खुल के बाहर आ जाता। देर पहले तक सांस ऐसा हो रहा था ना कि फेफड़ा खुल के अभी ये लोग को देखो, क्या बोल रहा साला। आज ही जाएंगे हम लोग उधर एक रास्ता जा गया है, वो देखो। हाँ, और हम लोग ये वाला जो रास्ता, यहाँ से आए थे हम लोग, पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं, यहाँ पे अबे हाँ बे, वाटरफॉल कहाँ है बे? क्या क्या है? 10 किलोमीटर हाँ? वाटरफॉल ଯାଇଥିଲେ ଭଲ ହେଇଥାନ୍ତା। ମନ୍ଦିର କୋଉଠି? ଏଠି ନ ଆସି ଏଇପଟେ ଦେଖିବ ଭିଉଟା ଆସିବ ପଡେ। अच्छा ମନ୍ଦିର ନାହିଁ ରେ, ଏଇଠି ଭିଉ ଦେଖିବ। ଏଠି ଫିଷ୍ଟ ଆସିଲେ ବା ମନ୍ଦିର ଦେଖିତେ। ଏବେ ସେଇଟା ଦେଖିଲୁ। देख तो लिया ମନ୍ଦିର नहीं तो क्या है? ମନ୍ଦିର है ଭାଇ। अपने उछेड़ी है मंदिर। चलो मैं भी भगवान बे कहाँ जा रहेगा? देखना है कि सुसाइड पॉइंट है कि नहीं है? बस। अगर एग्जाम में बैक लगा तो इधर जॉब मारने से एक आदमी मरता है या नहीं, वो देखना है। तभी मजा आ गया, मजा आ गया। चलो जाए। ये लोग को चढ़ रहा क्या है? सांस फूल गया, लेकिन आप ये वाला व्यू एक बार देखो यार, क्या व्यू है पीछे वाला। पूरा होल दिखा दी। अबे अगर गिरेगा नहीं तो कंटेंट कैसे बनेगा? नहीं बे, मुंडी नहीं रहेगा बे। तू रुक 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 बे जुगनू, भाई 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 देख लो इस सलमान खान को। अरे क्या है? बापा साड़ी पिंधला लाଗୁଛି रेयर रबिट शर्ट जानी पर तू ब्रांड शर्ट ବଡ ହଉଛି ବା ବ୍ରାଣ୍ଡ କଣ ଟିକେ ପଛ ବଡ ସାନ କଣ ପଛ ଟିକେ ଭିତରକୁ ପୁଲେଇ ଦବୁ ଛିଡା ହେଇଯିବ। अबे यार बड़ा पटा है देख देख हुआ। ओह चल चल चल, सन डाउन हो रहा यहाँ पे देखो यार, अगर फोन गिरा ना और मिलेगा नहीं। ओके तो अभी हम लोग वहाँ से उतरे इधर और इधर जा रहे हैं। ये देखो सबका फोटो सेशन ख़त्म हो गया और अंकल ले गया, क्या साफ़ सुथरा करके देखो, पूरे झाड़ू वाड़ू मार के रखे, पूरा साफ़ सुथरा। सांस थोड़ा फूल रहा है अभी भी,
क्या है? बाबा को बाबा का केव मैं जागा में इधर आसी इबड़े आपको ना इधर भीतर नहीं साधु संत को पागल शिवा मन साला देख रहे हो? बे गिरेगा ना। एक वीडियो शॉर्ट वीडियो अरे कर कर कर। ब्लॉग नहीं पड़ेगा चला ठीक है फोटो अच्छा है। तो देख लिया ओके तो इधर है बा अरे तले भी ना आना मुझे अपन और जो संध्या हेलानी आसु तो सप्ताह भीतर आसु भोजी वीडियो चलते जाउछी हां हेई ना हम खेती कोन पे वीडियो तो के व्यू अबे आ भी जल्दी। सो ब्यूटीफुल এটা তো পাহাড় ছোট পাহাড় পাহাড় উঠে হলা হ্যাঁ साला पैर अगर फिसला ना खाली जूता रख दे खाली बदल जा ये जूता रख दे ये जूता रख दे इधर ये जूता रख लाइट को लाइट पड़ता फोटो उठे सेफ्टी वाला मोर जो पार्ट बजे से पट साइड अधा फाळटा आ फळ अछि देख के बे फोन देखिगी फोन एटी पहले के एन बेरी ये उसके बाद नया आएगा। हां एकाने एते बड़ पत्थर मशीन एटी काट परिबनी मशीन तो ठीक आसी परिबनी ना हां ना एड एड हेला सेटा हेला आजे चल सेडी देखिगी फोन ना एई बटे असुविधा सेई बटे पड़ो हां जान दो कहां वहां पे बुला रहे क्या? वहाँ पे दादाजी बुला रहे हैं। दिखाने के लिए बुला रहे हैं क्या दिखाएंगे पता नहीं। जो दादाजी हैं वो कुछ दिखाने वाले थे, पता नहीं क्या दिखा रहे। ये लोग तो पूरे आगे ही चल गए, वो लोग आगे निकल लिया। ये पीछे आ रहा हूँ, थोड़ा सा व्लॉग करना है, आपको भी दिखाना है, तो चलो देखते हैं। यहाँ का खासियत है ये बे तोड़ना नहीं तो भांगी देलनी सेठी भांगी बाबा पत्र पत्र बाजे भांगी बाबा मोबाइल हां भाई बाबा अबे एटा तुम भूल जाइतलो केमती कोन हम जानि हम तो कोन जान दो भूल जाइतो अबे मु गुडा करछ मोर वीडियो गुडा बना बोल तो बन ठीक ठीक तू आडा सी हां ए जूता जूता काट दीछ ए जूता रख दीछ हिने ए जूता जूता रख दीछ हितेश ए जूता रख दीछ चलो जूता रख दीछ तो चढ़ा कैसे बे? जूता रख दीछ जूता पिन दीजिए एक सौ बाड़ी देंगे अब इसको बाड़ी जंगानी करते तो कौन डैम ले कर दीजिए भाई यहाँ से अगर पैर फिसला ना, साला माउंटेन गोट हो गए हम लोग।
अभी हाँ रे गुफा वीडियो करूँ देखा चल निशान भीतर टिके এইটি আসেন দেখাবো হ্যাঁ দেখাবো হ্যাঁ এই আলো কেটা ভিডিও কর নেকি যাও दे दे फोटो दे দেখাতলে যে খাইছি तो तोड़ नहीं जो हल्ला চিয়ার গলিয়া কত তা উপরে हल्ले हल्ले হ্যাঁ সেটা পাছাণରେ ଖଣ୍ଡା ଆଉ ତା ଏଇ କଡୁ ଗୋଟେ ପଥର ଅଛି ବଡ ଥଣ୍ଡା ଆଉ ସେ ପଥରଟା ଭାରି ଚିକିସିଆ ଆଉ ସେଟା ଘଣ୍ଟାର ଢଣ ଢଣ ବାଜିବ पूरे खंड देखा ହଁ ସେ ଭିତରେ ଅଛି तो जा नहीं पाएंगे रूम में जा सीधी नहीं नहीं ना को देखे दे कर से भीतर खंडा पथरटा कर अछि ऐसे करछु वीडियो आ गुटे हमर गुटे ठंडा पत्थर अछि खंडा गुटे आ ठंडा गुटे आगे दीटा दिन ता भीतर से गुटे बागड़ा कर हबो देखिबो से भीतर गुटे अछि घंटा बाजियो मोबाइल तो तमर अच्छा है पॉकेट रे जाकी वीडियो से फोटो निकाल এইটা এইটা খন্ডা हाँ এইটাই हाँ এটা বে লম্বা होने देख এইটাই তা পতর রয়েছে ইয়ার ভিতর রয়েছে अच्छा এইটাই এতে এই হাত পাইবনি এই বে আর ঠিক কালি হাত যারা খড়া খড়া তা মুঠাটা রইব এপটর এপট তা ধার পতর রইলা এপটর ଆଉ এই পথরটা আমার ভারি ଥଣ୍ଡା ଏକାଥରେ ଏଠି ଯେତେ ଖରା ହେଲେ ଗରମ ବି ହବନି এইটা हां खंड देखा এইটা ଥଣ୍ଡା ତାର ବାଜଣାଟା ବାଜିବ ଫେର ଗାଡ଼ି ବଢିଆ आगे ସେ ବାଟେ ଲୋକ ପଶି ସେ ବାଟେ ଆସିକି ସେଠି ପହଞ୍ଚିବେ ବାଟେ ପହଞ୍ଚିବେ ବାଟେ ବୁଲିକି ବାଟେ ଯାଇ ହବ ओ सेबुट आसले ए बटे बाटो भारी जा ହଁ ସେଇ ପଥରଟା ପଶି ସେ ବାଟେ ନେଇ ପଥର ଚଢ଼ିକି ବାଟେ ପଶିକି ବୁଲି ହବ तार का जा आसिया कोनोटा सकाळ पड़े छे ब्लॉग को बंद कर दे अबे लैंडस्केप में करना होता है निकल तू पहले आराम से निकल लो धीरे धीरे केड़ी खंड गाता तभी तो 3-4 जण बाहरलेनी ସେଇ ଗୁମ୍ଫାଟା 50 ଜଣ ବେଶୀ ଲୋକ ଧରି हां ହଁ ପଶି ये देखो बाबा हमको दिखा रहे हैं कहाँ पे क्या है नहीं है हमें लेके जा रहे हैं 1-2 जगह दिखा रहे हैं कहाँ क्या है नहीं है हम लोग तो यहाँ पे पता नहीं क्या कर रहे थे भाई ଏଟା ଛତା ଛତା ଏଇଟା ଖୋଲା ପଥର ନାଗ ପଥର ପଡ଼ିବନି पड़ियोनी ନା ପାଣି ପଡ଼ିବନି ଯାହା ବୁହିବ ଟିକେ ଟିକେ ଧାର ଧାର ପଡ଼େ ନହେଲେ ପାଣି ବର୍ଷା ପାଣି ପଡ଼ିବାରେ ସେ ଭିତରେ ଶୁଖିଲା ସେ ରହିବ तो मतलब ये इसका पानी नहीं आता है नीचे आता है नीचे ଯାହା ଅଲଗା ମଠ क्या नाम अलेख मत अलेख मठ ମୁଣ୍ଡ ହାତୀର ମୁଣ୍ଡ ଏଇଟା ହଁ ଦେଖାଯିବ ଦୂରରୁ ଏଇଟା ହାତୀର ମୁଣ୍ଡ ଏଇଟା ଆଖି ପଡ଼ିଛି ଏଇଟା କାନ ଏଇଟା କାନଟା ଖସି ଯାଇଛି ତା ବେକ ସବୁ ଦେଖିକି ଆସ ବଡି ତା କାନ ଦିଟା ହାତୀ ଦେଖିଲା हाथी देख हाँ बे मेरे पक्षी ऊपर देखो जाना पड़ता हाँ इधर से जा इधर से जा देख इसका पिछवाड़ा हाँ वो सर हाँ। उसका आंखें जो ब्लैक हाँ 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 और इसका सूंड जो मेरे पीछे आप देख रहे हो एक हाथी है आप पीछे वाला जो देख रहे हो ये उसका पीछे वाला हिस्सा पूछी आप देख सकते हो वहाँ से आगे वो देखो उसका आँख दिख रहा होगा आपको वो सूंड है
ये है नेचुरल ब्यूटी जो कि कुदरत ने तराशा है, और देखना है तो फॉलो करिए। भाई साहब गिर जाऊंगा मैं, साला कहाँ से मैं उठ के आए। भाई भाई दादा जी यहाँ पे तप कौन करता? जो त्रिशूल लगा हुआ बालेश्वर नना पूजा करते। ओके, बालेश्वर नना पूजा करते परिवार फैमिली सब आस जगह जाते वीडियो करेंगे एगुड़ा सब जगह जाइए बालेश्वर आस स्त्री लोक कपिलास ना भाई साहब गुंफा असुविधा भालू फालू सब रही ढेर गुंफा भालू फालू जगह रही ना के हाँ एगुड़ा आम जेगुड़ा पशिया से लोक तो कह विपद जगह से जगह तुम बाहर आस देखिलु ये गोटे पहाड़ जगह बड़ बड़ साप भी रही घर आउ जो हेटा बाघ कहती हाँ से हेटा बाघ अच्छा जीवजंतु भी आम बारह उटारी हाथी भी नॉर्मल हाथी आते हैं इधर? हाँ हाथी आस यही पूरा मस्त जगह आम से देखिले जंगल से देखिले जंगल हाथी छुआ देवा टाइम से पलि आसिक छुआ देकी निरापद नहीं खाल जगह देखी से खाल भर माटी जगह अच्छी आठी निरापद चाष छुआ बड़े छेणा है तो नहीं पलैब जमा से गोटे कूल जगह गल दल मांग से गोटे बड़ पाठ पलि हाथी तार जीवा सीवा कर चलो पड़ेगा थोड़ा बाद में फिर से आएंगे यहाँ पे। सप्ताह भीतर हाँ देखो लोग नीचे उतर रहे और टाइम पता नहीं, अगर दिख रहा होगा तो आपको पता नहीं, आज दिख रहा होगा तो देख लेना। 4 पार हो चुका है, सूरज ढलने को है, अभी निकलना पड़ेगा। हम लोग आए थे यहाँ पे नियर अबाउट, ये भाई देख के भाई वीडियो मैं बना रहा हूँ, गिर तुम लोग रहा है। ये तो वायरल करने के लिए गिरा। अबे मैं कैमरा ऑन नहीं था उस समय, बोलता एक बार ऑन करके तू गिरता। क्या टूटा बे? ये देखो बीच बीच में अगर आप थक जाओ तो यहाँ पे थक जाओ तो ये सब बैठने का अच्छा प्रबंध है बे। वो सब रहने दे, नहीं तो ये सब छोटा छोटा रहेगा ना, कोई आएगा तो फिसलेगा। बड़ा पत्थर रहने दे। ओके साला थका दिया यार। ओके टाइम हो रहा है आपका 4:18 शायद से, हाँ 4:18 हो चुका है। और अभी हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे एकदम नीचे, पहाड़ के नीचे आ गया। कहाँ दौड़ा दौड़ी कर रहा है। ये जो ये देख रहे हो, ये सब वो बाबा जी जो दिखे थे उन्हीं ने
ये सब को जलाया है। बे यहाँ तक गाड़ी आ जाता बे, ये सब जगह तक गाड़ी आता। वो देखो मेरा गाड़ी वहाँ पे। एंटोर्क को मैंने हिमालयन बना दिया आज। क्या हुआ क्या? भेज देश ब्लॉक कर, तू पकड़ कर रहना।